दोस्तों आप हेड के वाल को इस तरीके से भी चेक कर सकते हो। यहाँ पर हमने आउटलेट वाल में जो पानी डाल दिया है, और यहाँ पर आप देख सकते हो अगर हमारा वाल लीकेज होगा तो यहाँ पर पानी आ जाएगा इसके ऊपर। और अगर आपको पानी से भी इसमें पता नहीं चलता तो आप इसमें पेट्रोल डाल सकते हो। पेट्रोल डालकर आपको एकदम क्लियरली पता चल जाएगा कि आपकी गाड़ी के वाल लीकेज है या नहीं है। कंप्रेसर थोड़ा बहुत भी लीक होगा तो यहाँ पर पेट्रोल दिख जाएगा, पेट्रोल आना। अभी देखिए हमने इसमें नया वाल डलवाया है, पूरा ग्राइंड किया हुआ है, पूरा कंप्लीट। तो यहाँ पर देख सकते हो इसमें यहाँ पर ये पानी भरा हुआ है साइलेंसर में, ये पानी भरा हुआ है और यहाँ पर देखिए बिल्कुल भी लीकेज नहीं है।